નમસ્કાર, ઝી 24 કલાકમાં આપનું સ્વાગત છે. ફટાફટ ખબરો સાથે હું છું નિધિ. શરૂઆત કરીએ સમાચારની, જોઈએ ફટાફટ અંદાજમાં. દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રમાં બે દિવસ સામાન્ય વરસાદની આગાહી છે. સમગ્ર રાજ્યમાં વાદળછાયું વાતાવરણ રહેશે. કેરળમાં આજથી બેસશે ચોમાસું. પંચમહાલ જિલ્લામાં વીજળીના કડાકા અને ગાજવીજ સાથે માવઠું. શહેરા, મોરવા હડફ, ગોધરાના કેટલાક વિસ્તારોમાં વરસાદ. બે દિવસના ભારે ઉકળાટ બાદ પવન સાથે વરસાદી વાતાવરણ. અરવલ્લીમાં વાવાઝોડા સાથે ધોધમાર વરસાદ. શામળાજી, ઇસરોલ, ભિલોડા સહિતના વિસ્તારોમાં વરસાદ પડ્યો. ભારે પવન સાથે વરસાદથી પાક અને ઘાસચારાને નુકસાન. પાટણના સિદ્ધપુરમાં પવન સાથે પડ્યો વરસાદ. પવન તેમજ વીજળીના કડાકા સાથે વરસાદ. હવામાન વિભાગની આગાહી અનુસાર પડ્યો વરસાદ. છોટાઉદેપુરમાં પડ્યા વરસાદી છાંટા. પવન સાથે વરસાદ પડતા વાતાવરણમાં ઠંડક. હવામાન વિભાગની આગાહી અનુસાર પડ્યો વરસાદ. સાબરકાંઠા જિલ્લામાં પડ્યો વરસાદ. હિંમતનગર, ઈડર, ખેડબ્રહ્મા, વડાલીમાં વરસાદ. વડાલી અને પોશીનામાં એક ઇંચ વરસાદ. ખેડબ્રહ્મા પ્રાંતિજમાં અડધો ઇંચ વરસાદ. બનાસકાંઠાના દિયોદર પંથકમાં પવન સાથે વરસાદ પડ્યો છે. દિયોદરના મોંજરો ગામે રહેણાંક મકાનોને થયું નુકસાન. દિયોદર સહિત અનેક પંથકમાં ખેતીના પાકને નુકસાન. બનાસકાંઠામાં ભારે પવન સાથે ધોધમાર વરસાદ. વિસ્તારોમાં કાચા મકાનોના પતરા ઉડ્યા. ભાદર ગામે પશુઓને બાંધવાનું ઢાળિયું પડ્યું. એક ગાયનું મોત થયું. ભારે પવનને કારણે બાજરી સહિતના અનેક પાક નમી ગયા. વડોદરામાં લાઇટો ડૂલ થઈ છે. અડધા વડોદરામાં લાઇટો ડૂલ. ગોત્રી સબસ્ટેશનમાં ઢેલ ફસાઈ જતા લાઇટો ડૂલ થઈ છે. લાખો લોકોને થઈ અસર. એમજીવીસીએલનું તંત્ર કામે લાગ્યું. સરદાર સરોવર નર્મદા ડેમની જળસપાટી 123.01 મીટર પર પહોંચી છે. જળાશયમાં ગ્રોસ સ્ટોરેજ 5463 મિલિયન ક્યુબિક મીટર છે. રિવરબેડ પાવર હાઉસમાં થઈ રહ્યું છે વીજળીનું ઉત્પાદન. હાલ રોજ સરેરાશ રૂપિયા 2.8 કરોડની કિંમતની 1.40 કરોડ યુનિટ વીજળી ઉત્પન્ન થઈ રહી છે. હિમાચલ પ્રદેશના અનેક જિલ્લામાં વાદળ ફાટતા ધોધમાર વરસાદ થયો. ચંબામાં ભારે પવનને કારણે મૃગલા નાળુ ઓવરફ્લો થયું છે, જેના કારણે તેમાંનું પાણી રહેણાંક વિસ્તારોમાં ઘૂસી આવ્યું. પાણી અને કીચડના કારણે વાહન ચાલકોને મુશ્કેલી. રસ્તા ઉપર પાણી ભરાઈ જતા લોકોની પણ હાલાકી. પશ્ચિમ બંગાળના ટ્રાટકેલા યાસ વાવાઝોડાની અસર હજુ પણ જોવા મળી રહી છે. વાવાઝોડાના અનેક દિવસો બાદ પણ પૂર્વ મિદનાપુરમાં અનેક વિસ્તારોમાં પાણીનો નિકાલ નથી થયો, જેના કારણે ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં રહેતા લોકોને ભારે અસર. કેટલાક ખેડૂતોના પાકને પણ થયું છે નુકસાન. પીએનબી કૌભાંડ મામલે ભાગેડુ આરોપી મેહુલ ચોકસીનું ભાવિ આજે નક્કી થશે. મેહુલ ચોકસીની અરજી પર ડોમિનિકાની કોર્ટે આજે સંભળાવશે ચુકાદો. ડોમિનિકા સરકાર મેહુલ ચોકસીના પ્રત્યાર્પણના પક્ષમાં છે. જમ્મુ કાશ્મીરના ત્રાલમાં આતંકવાદીઓએ રાકેશ પંડિત નામના ભાજપના કાઉન્સિલરને ગોળી મારી. તેમને તાત્કાલિક ખાનગી હોસ્પિટલમાં લઈ જવામાં આવ્યા છે, જોકે સારવાર દરમિયાન તેમનું મોત થયું. કાઉન્સિલરને બે પીએસઓની સુરક્ષા આપવામાં આવી હતી, જો કે ત્રાલમાં તેઓ વગર સુરક્ષાએ જતા તેમની હત્યા કરી દેવાઈ. ગુજરાતના 36 શહેરોમાં 4 જૂનથી સવારના 9 થી સાંજે 6 વાગ્યા સુધી દુકાનો ખુલ્લી રહેશે. રેસ્ટોરન્ટ, હોટલમાં રાત્રે 10 વાગ્યા સુધી હોમ ડિલિવરીને છૂટ. મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીની અધ્યક્ષતામાં મળેલી કોર કમિટીની બેઠકમાં લેવાયો નિર્ણય. ગુજરાત બોર્ડની ધોરણ 12ની પરીક્ષા સરકારે રદ કરી છે. કેબિનેટ બેઠકમાં ચર્ચા કર્યા બાદ રાજ્યના 6.5 લાખ વિદ્યાર્થીઓ માટે શિક્ષણ મંત્રી ભૂપેન્દ્રસિંહ ચુડાસમાની જાહેરાત. ગઈકાલે પીએમ મોદીએ સીબીએસઈ બોર્ડની ધોરણ 12ની પરીક્ષા રદ કરી હતી. તે બાદ ગુજરાત સરકારે લીધો છે નિર્ણય. ગુજરાત બોર્ડની ધોરણ 12ની પરીક્ષા રદ કરવાના નિર્ણયથી વિદ્યાર્થીઓમાં કહીં ખુશી, કહીં ગમનો માહોલ. ગઈકાલે પરીક્ષાનો કાર્યક્રમ જાહેર કરવામાં આવ્યો હતો, ત્યારે પરીક્ષા પણ રદ કરી દેવામાં આવી છે. 7 જૂનથી ઓનલાઈન શિક્ષણ શરૂ કરવામાં આવશે. જીટીયુએ બીઈ સેમ 8ના વિદ્યાર્થીઓને આપી છે મોટી રાહત. એ સર્ટિફિકેટ ડાઉનલોડ કરવા માટે હવે 100 પોઈન્ટ હોવા જરૂરી નહીં. 100 પોઈન્ટ ના હોય તો પણ વિદ્યાર્થીઓ સ્ટુડન્ટ પોર્ટલ પરથી સર્ટિફિકેટ ડાઉનલોડ કરી શકશે. જે એકમો પાસે ફાયર એનઓસી ન હોય તેની માહિતી સોગંદનામામાં રજૂ કરવામાં આવશે. ફાયર સેફટી અંગે ગુજરાત હાઈકોર્ટનો ગુજરાત સરકાર કોર્પોરેશન નગરપાલિકાને આદેશ. ફાયર સેફટી અંગે હાઈકોર્ટે 9 પેજનો કર્યો ઓર્ડર.
सतत चौथा दिवसे एएमसी की कार्यवाही। एएमसीए पश्चिम जोन में 9 शाळाओ सील करी छे। पश्चिम जोन में कुल 10 स्थळोए 259 यूनिट सील कर्या छे। छेल्ला 3 दिवस में 1600 थी वधु यूनिट सील करवामां आव्या। गुजरात हाईकोर्ट ने अमदावाद पुलिस ने फटकार। रिवरफ्रंट पर पार्किंग ना नामे वाहन जप्त के दंड नहीं करी शके। पुलिस हाईकोर्टे कहू साबरमती रिवरफ्रंट पर नो पार्किंग नो नियम ज नथी तो दंड केम। 7 जून थी गुजरात हाईकोर्ट ना तमाम सुनावणी शुरू। 7 जून थी कोर्टे ऑनलाइन रीते राबिता अनुसार शुरू करवामां आवशे। फिजिकल कोर्ट शुरू करवा अंगे हाल कोई निर्णय नहीं। बोटाद गरड़ा गोपीनाथ जी मंदिर पूर्व चेरमेन और पूर्व कोठारी स्वामी ने तड़ीपार कर एसपी स्वामी स्वामी घनश्याम वल्लभदास जी ने तड़ीपार कर 2 वर्ष 6 जिला में हद पार रहने हुकम। जेथी बोटाद भावनगर राजकोट सुरेन्द्रनगर अमदावाद और अमरेली में प्रवेश नहीं कर सके। 30 दिवस की अंदर हुकम साथ वांधो हो तो रजू कर सकते वांधाज। 6 जिला में एसपी स्वामी ने तड़ीपार कराता एसपी स्वामी अरवली की मुलाकाते पहुंचा। एसपी स्वामी तड़ीपार आदेश ने हाईकोर्ट में पड़कारशे। नायब कलेक्टर पर एसपी स्वामीए कर आक्षेप। मां कार्ड ने रिन्यू सहित नवा कार्ड इश्यू करने की कामगिरी बंद कराता। हालांकि महसाणा लोगों तात्कालिक नवा मां कार्ड इश्यू करने रिन्यू करने मांग करी। पुलिस की दरखास्त आधार तड़ीपार हुकम कर सब डिविजनल मेजिस्ट्रेटे आप निवेदन। एसपी स्वामी दबाण में आने तड़ीपार हुकम कर आक्षेप। पेट्रोल डीजल भाव वता वाहन चालक सीएनजी तरफ पड़िया है। सीएनजी किट की मांग में 50% वधारो। पेट्रोल डीजल की सरखामणीए सीएनजी सरेराश 50% पड़े सस्ती। गुजरात में तावती वावाजोड़ा ने कारण मछीमारों ने थे नुकसान में राज्य सरकार जाहिर कर खास पैकेज। इतिहास में पहलीवार मछीमारों 105 करोड़ राहत पैकेज जाहिर। नाना मोटा बंदरों ने थे नुकसान मामले पैकेज में जोगवाई जेमा नाना थी मोटा तमाम मछीमारों ने आवरी लेवामां आव्या। वडोदरा गोरवाना राजीवनगर में जन्मदिवस की उजवणी वीडियो थयो छे वायरल। टोळामां हाजर एक पण व्यक्तिए नथी पहेर्यु मास्क। पोलीस नियंत्रण लोको सामे क्यारे करशे कार्यवाही। वडोदरा में बोगस आरटीपीसीआर रिपोर्ट बनाव मामले ट्रावेल एजेंट राकेश मीरचंदानी लैपटॉप में 200 रिपोर्ट की पीडीएफ फाइल मिली आई है। एक ड्राइवर ना नामना 47 रिपोर्ट था जे जप्त कर आरोपी ने आज कोर्ट में रजू कर रिमांड मिलवाश। वडोदरा में रात्रि कर्फ्यू भंग कर बर्थडे पार्टी कराई। पार्टी में शामिल बैसन की कराई अटकायत। 5 लोगों ने वॉन्टेड जाहिर कर जी 24 कलाक अहवाल बाद पुलिस की कार्यवाही। महाराष्ट्र बुलढाणा में मरोड़ गाम में एक 8 वर्षीय बाड़क पास कोविड केर सेंटर टॉयलेट ने साफ करने मामलो आयो छे। सामे बाड़कनो टॉयलेट साफ करते वीडियो वायरल थता ग्राम पंचायत समिति सभ्य ने सस्पेंड करवामां आव्या। वीडियो जिला परिषद स्कूल नो छे जेने हाल आइसोलेशन सेंटर में तब्दील करवामां आव्यो छे। भारतीय रेलवे कोरोना की स्थिति ने ध्यान राखी अन्य स्पेशल ट्रेनों समय में कर फेरफार। आ साथ घनी ट्रेन आगनों आदेश न मे त्या सुधी रद्द। उत्तर रेलवे जयपुर और दिल्ली वच्चे दौड़नारी ट्रेन समय में फेरफार कर जयरे पूर्वी रेलवे और उत्तर रेलवे ट्रेनों रद्द कर। असम होजाई में एक कोरोना दर्द मृत्यु थता परिवारजनों ने जुनियर डॉक्टर ने ढोर मार मार्यो। परिवारजनों जुनियर डॉक्टर साथ मारपीट करता 24 लोगों की धरपकड़ कर। आ घटना पर सीएम हेमंत बिश्वा शर्मा आईएमए निंदा करी। भारत में कोरोना केस 2,84,00,000 ने पार थया। अत्यार सुधी कोरोना देश में 3,38,000 थी वधारे दर्दियों जीव गया छे। आ साथ अत्यार सुधी में कुल 2,63,00,000 थी वधु दर्दियों स्वस्थ थया। विश्व में कोरोना कुल केसों की संख्या 17,24,00,000 ने पार जमा अत्यार सुधी में 37,05,000 थी वधु दर्दियों मृत्यु थया। अत्यार सुधी में 15,50,00,000 थी वधु दर्दियों कोरोना सामे थया स्वस्थ। गुजरात में कोरोना वायरस नवा 1,333 केस नोंधाया। 24 कलाक में 18 दर्दियों मृत्यु। अमदावाद में 232, वडोदरा में 225, सूरत में 177, राजकोट में 116 नवा केस। वडोदरा में कोरोना 5 दिवस में 182 केस घटा है। केसों घटता टेस्टिंग नहीं जा रहा। लोग कोर्पोरेशने टेस्टिंग डोम बंद करने लीधो निर्णय। तबक्कावार डोम बंद करने की जाहरात।
महाराष्ट्र में एक दिवस में कोरोना 15,169 नवा केस नोंधाया छे। एक दिवस में 29,270 लोग थे स्वस्थ, जयरे 285 लोग मृत्यु थे। एक्टिव केस की संख्या 2.16 लाख ने पार, जयरे कुल केसों की संख्या 57.76 लाख ने पार पहुंची। केरल में एक दिवस में कोरोना 19,661 नवा केस नोंधाया छे। 29,708 लोगों कोरोना ने आपी छे मात, 213 लोगों मृत्यु। एक्टिव केस की संख्या 1.92 लाख ने पार, कुल केसों की संख्या 21.48 लाख ने पार। तमिलनाडु में एक दिवस में कोरोना 25,370 नवा केस नोंधाया छे, जयरे 483 लोगों मृत्यु थे। आ साथ 32,263 लोगों कोरोना ने आपी छे मात, एक्टिव केस की संख्या 2.88 लाख ने पार, जयरे कुल केसों की संख्या 21.48 लाख ने पार। कर्नाटक में एक दिवस में कोरोना 16,387 नवा केस नोंधाया, जयरे 463 लोगों मृत्यु थे। आ साथ 21,199 लोगों कोरोना ने आपी छे मात, एक्टिव केस की संख्या 2.93 लाख ने पार, कुल केसों की संख्या 26.35 लाख ने पार। पश्चिम बंगाल में कोरोना एक दिवस में 8,923 केस नोंधाया छे। 17,386 लोगों कोरोना ने आपी छे मात, जयरे 135 लोगों मृत्यु थे। एक्टिव केस की संख्या 70,015, जयरे कुल केस की संख्या 13.94 लाख ने पार। वडोदरा में म्यूकोरमाइकोसिस 11 दर्दियों नोंधाया छे। कुल दर्दियों आंक 363 पर पहुंच्यो। गोत्री होस्पिटल में सारवार दरमियान एक दर्दी मृत्यु थयो। सूरत में म्यूकोरमाइकोसिस से एक दर्दी मृत्यु थयो छे। 5 दर्दी की आंखों काढ़वा की फरज पड़ी। सिविल और स्वीमेर होस्पिटल में अत्यार सुधी कुल 30 दर्दियों ना मृत्यु थे। कुल दर्दियों आंक 194 पर पहुंच्यो। पंजाब कांग्रेस में नेतृत्व परिवर्तन में उद्भवेलू तोफान थमवानुं नाम नहीं लई रह्युं। पार्टीए कैप्टन अमरिंदर सिंह विरोध में उठावेला अवाज ने दबावा 3 सभ्यों की कमिटी गठन कर्युं। बीजी तरफ अनेक नेताओं अमरिंदर सिंह ने सामे फरियादों पण करी छे। अमरिंदर सिंह पर पछात वर्ग ने नजरअंदाज करवा होवानो आरोप लगावायो छे। आज विश्व साइकल दिवस है, तरह ओडिशा पुरी शाश्वत साहू नाम 18 वर्षीय कलाकारे अनोखी साइकल ने डिजाइन बनावी छे। आ कलाकारे 1870 नी पेनी फर्थिंग साइकल ना मॉडल ने 3,653 दीवासड़ी थी बनावी छे। 18 वर्षीय कलाकार ने आ सुंदर साइकल बनावता 7 दिवस नो समय लाग्यो। वडोदरा मां खानगी ऑफिस मां काम करती युवती ने पीछो करवो युवती पीछो करवो युवक ने भारे पड़ो। युवती और राहदारी हिम्मत कर युवक ने घेरियो। सयाजीगंज पुलिस युवक ने करी अटकाल। सूरत कामरेज में डुप्लीकेट विदेशी दारू बनावता 4 शख्स झड़पा छे। केमिकल भेड़ी ने डुप्लीकेट दारू करता तैयार, पुलिस 1.79 लाख मुद्दमाल कर कब्जे। अमदावाद वाड़ज विस्तार में पतिए करी पत्नी की हत्या। चंद्रभागा हाउसिंग बोर्ड में रहता दंपति रहता था, अंगत कारणोंसर पतिए पत्नी ने मौत ने घाट उतारी। वाड़ज पुलिस हत्या गुनो नोधी तपास हाथ धरी। पंचमहाल गोधरा बहारपुरा विस्तार में कार और बाइक वच्चे अकस्मात सर्जायो। बाइक पर सवार 3 युवकों मृत्यु। मृतक स्वजनों मृतदेह स्वीकार नहीं कर धरना पर बैठा। कार में कांचना ग्लास मरता कार चालक नशा में होवानो आक्षेप। पुलिस डेप्यूटी एसपीए समझावी मामलो थाड़े पाड्यो। अरवली मालपुर में अणियोर कंपा पास एक फेक्टरी में आग की घटना। मेकॉन इंडस्ट्री नामनी फेक्टरी में आग लगता फायर की 2 टीमों कलाकों बाद आग पर मेळव्यो काबू। शॉर्ट सर्किट ने कारण आग लाग्यानो अंदाज। मोटू नुकसान थई शके छे।